हाय फ्रेंड्स, सब लोग कैसे हो? गुड मॉर्निंग। आज हम लोग काढ़ा बनाएंगे। उसके लिए मैंने लिया है, यह है काला मिर्च, इलायची, अदरक और लौंग, हल्दी और नमक। तो मैंने यहाँ पे ये 6 लौंग थे मेरे पास, उसका पाउडर पीस ली उसको। और फिर ये है इलायची, इसको भी मैंने पीस लिया था। और ये है काली मिर्च, इसको भी मैंने पीस लिया। और ये है अदरक, अदरक को आप थोड़ा कूट लेना। और ये है हल्दी और ये नमक। तो मैंने पानी गर्म करने के लिए रखा है। इस गिलास से 4 गिलास पानी ली हूँ और वो अभी गैस पे गर्म हो रहे हैं। तो अभी ये पानी उबल रहा है, इसमें हम लोग ये सभी ऐड कर लेंगे और इसको 20 मिनट्स तक उबालेंगे। 20 मिनट्स तक बॉईल होगा, उसके बाद काढ़ा रेडी होगा। ये काढ़ा बॉईल होने के बाद आप लोग 4 लोगों के बीच खा सकते हैं, 4 लोगों को सर्व कर सकते हैं। एक थोड़ा थोड़ा से 1/2 कप पर हेड मिलेगा। तो ये रेडी हो गया काढ़ा। तो अभी हम लोग इसकी मदद से फ़िल्टर कर लेंगे काढ़ा। तो ये बन गया गरम गरम काढ़ा। आप भी ट्राई कीजिए, टेस्ट कीजिए और हो सके तो लाइक और शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।